हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे अबाउट स्ट्राइडर। ये एक फिज़िकल साइन होता है, जैसे कि फीवर होता है उसी तरह से ये भी एक फिज़िकल साइन है जो कि कई सारे डिजीज़ में अपीयर हो सकता है। इसकी डेफिनेशन होती है स्ट्राइडर इज़ नॉइजी रेस्पिरेशन प्रोड्यूस्ड बाय टर्बुलेंट एयर फ्लो थ्रू द नैरोड एयर पैसेजेस। क्या होता है कि जो हमारे रेस्पिरेटरी पैसेजेस होते हैं जिसमें से एयर पास करती है वो नैरो हो जाते हैं, मतलब उनकी विड्थ जो होती है, उनकी चौड़ाई होती है वो कम कम हो जाती है, पतले पतले हो जाते हैं। जब उनमें से हवा पास करती है तो वहाँ पर एक बहुत अजीब सी आवाज़ प्रोड्यूस होती है जो कि नॉइजी रेस्पिरेशन की तरह दिखती है। तो अब ये स्ट्राइटर जो होता है यह आपका इंस्पिरेटरी हो सकता है, मतलब सांस लेने के टाइम पे हो सकता है, या फिर सांस रिलीज करने के टाइम पे हो सकता है, और तो या तो दोनों टाइम पे होगा। तो उसी बेसिस पे हमने इसको डिवाइड कर दिया इनटू इंस्पिरेटरी स्ट्राइडर, बाइफेसिक स्ट्राइडर और एक्सपायरेटरी स्ट्राइडर। तो इंस्पिरेटरी स्ट्राइडर जो है वो फेरिंक्स और सुप्राग्लॉटिस की पैथोलॉजी से होता है। बाइफेसिक स्ट्राइडर ग्लॉटिस, सबग्लॉटिस और सर्वाइकल ट्रेकिया की पैथोलॉजी से होता है, और जो एक्सपिरेटरी स्ट्राइडर है वो थोरैसिक ट्रेकिया और ब्रोंकाई की पैथोलॉजी से होता है। So you can see that in biphasic stridor there is cervical trachea involved, whereas in expiratory stridor thoracic trachea is involved. फिर उसके बाद हम इसको क्लासिफाई करते हैं ऑन द बेसिस ऑफ etiology. So either stridor can be due to a congenital cause or due to an acquired cause. In congenital, if we see, we have the laryngomalacia, laryngeal web, subglottic stenosis, hemangioma, vocal cord paralysis, tongue and jaw abnormalities. Then in the acquired causes we have this afebrile condition or either in febrile conditions. So we have in afebrile we have papillomatosis, injury, foreign body, laryngeal edema, adenotonsilary hypertrophy. In febrile you have epiglottitis, acute laryngitis, laryngotracheitis, diphtheria, retropharyngeal abscess, infectious mononucleosis and peritonsillar abscess. So basically it is more or less all the pathologies that you find that you'll be studying throughout the larynx. ठीक है, but this is a more weird way of learning, so we can have much better way of learning the causes. Let's have a look on that. So if you see here, this is a diagram which is showing the various structures that we all have. तो अगर हम अपने कॉजेज़ को नोट करना चालू करें इसमें, तो सबसे पहले अगर नोज की कोई पैथोलॉजी है, जैसे नोज में अगर कोनल एट्रेसिया है तो हो सकता है स्ट्राइडर, या फिर टंग में कोई पैथोलॉजी जैसे कि मैक्रोग्लॉसिया है, टंग बहुत बड़ी होगी मैक्रोग्लॉसिया, तो वो इधर इट कैन बी ड्यू टू क्रेटिनिज्म, हेमांजियोमा और अ लिंगुअल थायराइड प्रेजेंट आउट देयर। फिर मैंडिबल की पैथोलॉजी हो सकती है जैसे कि माइक्रोग्नैथिया, पीरे रॉबिन सिंड्रोम। तो ये दो तीन चीज़ें तो आपको याद करनी पड़ेंगी। फिर आते हैं फेरिंग्स में। फेरिंग्स के अगर कॉजेज देखेंगे तो कंजेनाइटल डर्मोइड हो सकता है, एडिनोटॉन्सिलरी हाइपरट्रोफी हो सकती, रेट्रोफेरेंजियल एब्सेस या ट्यूमर हो सकता है। अगर लाइंस की पैथोलॉजी देखें तो वहाँ पर ट्रोमैटिक, इन्फ्लेमेटरी या न्यूप्लास्टिक या न्यूरोजेनेटिक या कंजेनाइटल डिसऑर्डर हो सकता है। इट कैन बी रिमेंबर्ड एज टिंसी। Same is in trachea, you have traumatic, inflammatory, neoplastic or congenital causes, and then you have the bronchial pathology. Both in trachea and bronchi, both you have the same causes, in fact. So this is a much better way of learning the things out than what I told you according to the etiology. अब आपको जो बेहतर लगे आप उससे पढ़ सकते हैं। लेट्स सी द मैनेजमेंट। सिंस स्ट्राइडर इज अ फिजिकल साइन एंड नॉट अ डिजीज, so you do not have an exact management of this. So what you do is you have to find out the correct diagnosis, why, because of what this is happening. So पहले तो हम हिस्ट्री लेंगे। हिस्ट्री में हम टाइम ऑफ ऑनसेट, मोड ऑफ ऑनसेट, ड्यूरेशन, रिलेशन टू फीडिंग, एस्पिरेशन, साइनोटिक स्पेल्स, लैरेंशियल ट्रॉमा, इन सब चीज़ों की हिस्ट्री लेंगे कि उसको कब से शुरू हुआ, कैसे हुआ, कितने टाइम से है, फीड करते टाइम होता है, फिर कैसे होता है, एस्पिरेशन तो नहीं हो जाता उसको, साइनोटिक स्पेल्स तो नहीं आते, लैरेंजियल ट्रॉमा तो नहीं होता, ये सब देखेंगे। फिर फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे। फिजिकल एग्जामिनेशन में देखेंगे कौन सा टाइप है, इंस्पिरेटरी, एक्सपिरेटरी क्या है। फिर देखेंगे कि क्या उसमें एसोसिएशन है रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस के साथ या फिर फीवर के साथ एसोसिएटेड है, मतलब फेब्राइल है कि ए फेब्राइल कॉज है। फिर साउंड्स देखेंगे कोई और साउंड आ रहा है कि नहीं। फिर देखेंगे कि क्या प्रोन पोजीशन में इम्प्रूव हो रहा है कि सुपाइन पोजीशन में इम्प्रूव हो रहा है, मतलब पोजीशन का कोई इफेक्ट है कि नहीं। फिर ऑस्कल्टेट भी करके देखेंगे। अगर हमें इन्वेस्टिगेशंस देखें तो हम
वही नॉर्मल सी इन्वेस्टिगेशन जो हर लैरिंग्स पैथोलॉजी में करेंगे आप, जैसे कि एक्सरे, सीटी स्कैन, एंजियोग्राफी, इसोफेगोग्राम एंड डायरेक्ट लैरिंगोस्कोपी. एंड treatment constitutes is once the diagnosis is made, then treatment of the exact cause can be planned. This is very simple. आप पहले डायग्नोसिस बना लीजिए इतनी सारी मैनेज इन्वेस्टिगेशंस और फिजिकल एग्जामिनेशन और हिस्ट्री के बेसिस पे, और फिर उसके बाद आप ट्रीटमेंट प्लान कर सकते हैं. तो हमारे दोस्तों ये एक टॉपिक था स्ट्राइटर.